नमस्कार दोस्तों, आज मैं अपने वीडियो के जरिए बताने जा रही हूँ जुकाम और खांसी के लिए रामबाण है गेहूं की भूसी। जाने इस्तेमाल करने का तरीका। प्यारे दोस्तों, बीमारी कोई भी हो, इंसान जब चपेट में आ जाता है तो उसे किसी भी प्रकार का कोई भी काम करने का मन नहीं करता और वो बहुत परेशान हो जाता है। उस पर भी अगर खांसी और जुकाम की समस्या अगर इंसान को होती है तो वो काफ़ी पीड़ित होता है। आज मैं अपने घरेलू उपचार के द्वारा आपको बताने जा रही हूँ कि आप ऐसे उपायों को अपनाकर बहुत जल्दी राहत प्राप्त कर सकते हैं। ये उपाय इस प्रकार से। हल्दी। जुकाम और खांसी से बचाव के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा उपाय है। यह बंद नाक और गले की खराश की समस्या से आपको निजात दिलाती है। जुकाम और खांसी होने पर 2 चम्मच हल्दी पाउडर को 1 गिलास दूध में मिलाकर सेवन करने से आपको फायदा होगा। दूध में मिलाने से पहले दूध को गर्म अवश्य कर ले। इसके प्रयोग से आपका बंद नाक जल्दी खुल जाएगा और गले की खराश दूर हो जाएगी। सीने में होने वाली जलन से भी यह बचाता है। हल्दी को अगर आप जला करके उसकी गंध को सूंघेंगे तो इससे आपके नाक से पानी बहना शुरू होगा और तत्काल ही आपको राहत प्राप्त होगी। गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक यानी कि स्वाद अनुसार नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा आप गुनगुना पिएंगे तो आपको तुरंत लाभ प्राप्त होगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय में समाप्त हो जाते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से जल्दी ही राहत प्राप्त होगी। तुलसी। सामान्य कोल्ड और खांसी के उपचार के लिए बहुत ही कारगर घरेलू उपाय है तुलसी। यह ठंड के मौसम में काफ़ी लाभदायक रहती है। तुलसी में काफ़ी उपचारी गुण समाये होते हैं जो जुकाम, फ्लू आदि से बचाव करते हैं। तुलसी की पत्तियां चबाने से कोल्ड और फ्लू दूर होता है। खांसी और जुकाम होने पर इसकी पत्तियां प्रत्येक 5 ग्राम आप पीस करके पानी में मिलाएं और इसे काढ़े के रूप में आप पिएंगे तो आपको राहत प्राप्त होगी। अदरक। सर्दी और जुकाम में अदरक बहुत फायदेमंद होता है। अदरक को माओ औषधि भी कहा जाता है। इसमें विटामिन, प्रोटीन आदि मौजूद होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को कफ वाली खांसी हो तो उसे रात को सोते समय दूध में अदरक उबालकर पीना चाहिए। अदरक की चाय पीने से जुकाम में फ़ायदा होता है। इसके अलावा अदरक के रस को शहद के साथ मिला करके उसमें थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और मिलाएं और इसे चाटें। ऐसा करने से आराम मिलेगा। काली मिर्च पाउडर। जुकाम और खांसी के इलाज के लिए यह बहुत अच्छा देसी इलाज है। 2 चुटकी हल्दी पाउडर, 2 चुटकी सौंठ पाउडर और 2 चुटकी लौंग का पाउडर, 1 चुटकी बड़ी इलायची पाउडर। आप इसमें नमक मिला लें। इन सब को मिला करके आप गर्म पानी में उबाल लें और उबालने के बाद इसे आप पिएंगे और उसके बाद आपको थोड़ी देर के लिए कंबल ओढ़ के सो जाना है। ऐसा करने से आपको जुकाम में काफ़ी फ़ायदा होगा। आप इसमें मिश्री का प्रयोग भी कर सकते हैं। शुगर वाले मिश्री की जगह स्टीविया तुलसी का पाउडर मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं। इलायची। इलायची न केवल बहुत अच्छा मसाला है बल्कि यह सर्दी और जुकाम से भी बचाव करता है। जुकाम होने पर इलायची को पीसकर रुमाल पर लगाकर सूंघने से सर्दी, जुकाम और खांसी ठीक हो जाती है। इसके अलावा चाय में इलायची डालकर पीने से राहत प्राप्त होती है। कपूर। सर्दी से जुकाम हो जाने के कारण आप कपूर का प्रयोग करके अपने आप को राहत दिला सकते हैं। कपूर की एक टिकिया को रुमाल में लपेटकर बार बार सूंघने से आराम मिलता है और बंद नाक खुल जाती है। इसके अलावा यह कपूर सूंघने से ठंड भी दूर होती है। कपूर की टिकिया का प्रयोग करके आप सर्दी और जुकाम से बचाव कर सकते हैं। नींबू। गुनगुने पानी में नींबू को निचोड़कर पीने से सर्दी और जुकाम में और खांसी में आपको आराम मिलता है। 1 गिलास उबले हुए पानी में 1 नींबू और शहद मिलाकर रात को सोते समय पीने से जुकाम में लाभ प्राप्त होता है। पका हुआ नींबू लेकर उसका रस निकाल लीजिए। इसमें शुगर डालकर इसे काढ़ा बना लें। इसमें इलायची का पाउडर भी मिला सकते हैं, इससे आपको राहत प्राप्त होगी। पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।